Chapter 3rd of class 8, that is synthetic fibers and plastics. Make use of bags which are made up of cotton or jute when you go for shopping. Otherwise, you make use of polythene bags. And as you know, polythene bags are made up of plastic. So what you can do is you can minimize the use by use of bags made up of cotton and jute. Second is that, as you know that it is non-biodegradable, इसलिए इसको dispose भी separately करना चाहिए, क्योंकि biodegradable वाले substances के साथ तो इसको dispose करने का फायदा ही नहीं है. So you need to dispose separately. The other step what you can take is, it is better to recycle plastic waste. आप कोशिश करें कि जो plastic waste है उसको आप recycle के अंदर लाएं. That means आप उसको बार बार use करें, right? So that it cannot actually harm the environment. So as a citizen, it's your duty to remember 4 R's principle that you can actually practice at your level in order to protect your environment. ये 4 steps अगर हम सब लोग practice करने लगे तो हमारा environment बच सकता है, बहुत सारे hazards को हम बचा सकते हैं. And what are those 4 R's principle? That is reduce, reuse, recycle and recover. रिड्यूस का मतलब कोई भी चीज एनवायरमेंट को खराब करती है उसके यूज को मिनिमाइज करें. रीयूज का मतलब उसको बार बार यूज करें. रिसाइकिल, उसको रिसाइकिल करके कोई और चीज उससे आप प्रोसेस करके बना लें, एंड देन यू कैन रिकवर इट ऑल्सो. सो इफ यू आर प्रैक्टिसिंग दिस 4 R प्रिंसिपल, एक्चुअली यू कैन सेव योर एनवायरमेंट नॉट ओनली फ्रॉम प्लास्टिक बट फ्रॉम मेनी अदर पॉल्यूटेंट्स ऑल्सो. सो दिस इज वॉट is the 4 R's principle, that is reduce, reuse, recycle and recover. And I hope that you will start practicing this 4 R's principle, because every citizen, like, it's your prior duty to save your environment, because earth is a planet where you live, right? And obviously if you want to save your planet, then you have to take certain steps. So this is just a 4 R principle, what you can do at your level in order to protect your environment. Let us start with few activities now. So in the first activity, what we are going to do is, we are going to compare the strength of the fibers. Strength of the fiber means how strong the fiber is. Ki kaun sa fiber ki strength kam hai aur kaun sa fiber bahut strong hai. So this we are going to compare in this activity. So let us start with this activity now. So for this, hume kya karna padega? What we need to take is, take an iron stand with a clamp. जैसे कि आप फिगर में देख पा रहे हो, इस तरीके का आयरन स्टैंड आपको लेना है जिसके साथ ऐसे क्लैंप लगाओ, राइट? देन नेक्स्ट स्टेप इज, टेक अ कॉटन थ्रेड ऑफ अबाउट 60 cm इन लेंथ. एक कॉटन का थ्रेड ले लीजिए विच इज अराउंड 60 cm इन लेंथ. देन नेक्स्ट वॉट यू हैव टू डू इज, टाई इट टू द क्लैंप so that it hangs freely from it as shown in the figure. उसको क्लैंप से इस तरीके से आप टांगिए कि वो इस तरीके से freely suspend हो जाए. जैसे कि आपका क्लैंप है ना, तो इसके साथ वो थ्रेड ऐसे freely suspended रहे. आपको इस तरीके से उस थ्रेड को टांगना है. Then at the free end suspend a pan so that the weights can be placed in it. इस थ्रेड के साथ आप एक पैन को सस्पेंड करिए, और पैन इस तरीके का होना चाहिए कि आप इसके अंदर वेट्स रख सके. जैसे कि आप फिगर में देख पा रहे हो, ये एक वेट पड़ा हुआ है ना, पता नहीं कितने केजी का है बट, या कितने ग्राम्स का है, बट स्टिल द पैन एक्चुअली इज अ प्लेस वेयर वी कैन कीप द वेट्स. देन एड वेट्स 1 by 1 टिल द थ्रेड ब्रेक. छोटे वेट से शुरू करके आप थोड़ा थोड़ा वेट बढ़ाकर इस पे वेट ऐड करते जाइए, ठीक है? तब तक आपको ये वेट बढ़ाना है जब तक ये थ्रेड टूट नहीं जाता, ठीक है? और जिस टाइम ये टूट जाएगा उस टाइम आप इस नोट करिए, दैट नोट डाउन द टोटल वेट रिक्वायर्ड टू ब्रेक द थ्रेड, कि कितना वेट रिक्वायर हुआ जब ये थ्रेड टूटा, ठीक है? तो ये जो वेट आप करेंगे, कैलकुलेट करेंगे, नोट करेंगे, दिस विल एक्चुअली इंडिकेट द स्ट्रेंथ ऑफ द फाइबर.
अब जैसे सपोज कोई 20 ग्राम का वेट रखने से टूटा, कोई 50 ग्राम का वेट रखने से टूटा, तो मैटर करता है ना ये चीज का कि वो वेट सिर्फ इतना ही सह सकता था और वो वेट ज्यादा सह सकता था, ठीक है। तो इससे आपके पास एक आइडिया आ जाएगा कि कौन सा फाइबर है जिसकी स्ट्रेंथ ज्यादा है। इसी सेम एक्टिविटी को आप अलग अलग थ्रेड्स के साथ कंपेयर यूज करके करते हुए कर सकते हैं, जैसे कि वूल के थ्रेड से, पॉलिएस्टर के थ्रेड से, सिल्क के थ्रेड से और नायलॉन के थ्रेड से, और आप देखेंगे कि इन चारों में से ये चारों थ्रेड्स अलग अलग वेट से ब्रेक होंगे, विच विल इंडिकेट दैट दे डिफर इन द स्ट्रेंथ। इनकी स्ट्रेंथ डिफर है, कोई इनमें से बहुत स्ट्रांग है और कोई इनमें से वेट बिल्कुल बियर नहीं कर सकता है। सो बाय दिस एक्टिविटी यू कैन एक्चुअली कंपेयर द स्ट्रेंथ ऑफ द थ्रेड्स। इन सेकेंड एक्टिविटी व्हाट वी आर गोइंग टू डू इज वी आर गोइंग टू कंपेयर वॉटर एब्जॉर्बिंग टेंडेंसी ऑफ अ फाइबर। मतलब आपके पास कोई फाइबर है, उसको आप क्या करेंगे, जैसे कि आप पानी के अंदर डालते हैं तो आपको पता है कि किसी को भी आप पानी के अंदर डालेंगे तो पानी को एब्जॉर्ब तो करेगा ना। सो व्हाट वी आर गोइंग टू डू इन दिस एक्टिविटी इज कि हम अलग अलग फाइबर्स की वाटर एब्जॉर्बिंग टेंडेंसी को नोटिस करेंगे और कंपेयर करेंगे, देखते हैं कैसे। अब इसके अंदर आप क्या करिए, टेक टू क्लॉथ पीसेस, दो कपड़ों के पीसेस ले लीजिए ऑफ सेम साइज, रफली हाफ अ मीटर स्क्वायर ईच, दो सेम आप समझ लीजिए दो क्लॉथ पीसेस ले लिए जिनका साइज ऑलमोस्ट सेम है, ठीक है। वन ऑफ देम शुड बी ऑफ नेचुरल फाइबर, एक क्लॉथ पीस नेचुरल फाइबर से बनाओ एंड द अदर शुड बी फ्रॉम सिंथेटिक फाइबर, और दूसरा सिंथेटिक फाइबर से। सपोज दिस इज फ्रॉम नेचुरल एंड दिस इज फ्रॉम सिंथेटिक फाइबर, आप फिगर में भी देख पा रहे हैं दीज आर कॉटन बेडशीट्स, सो दिस इज अ नेचुरल फाइबर यू नो, एंड दिस इज अ पॉलिएस्टर दैट मीन्स अ सिंथेटिक फाइबर। तो आप ऐसे दो पीसेस क्लॉथ के ले लीजिए, सपोज एक कॉटन का और एक पॉलिएस्टर का, क्योंकि कॉटन आपके पास एक नेचुरल फाइबर है और ये आपके पास एक सिंथेटिक फाइबर है, दोनों को सेम साइज का आपने लेना है, ठीक है। अगर आप इन क्लॉथ पीसेस को पहचान ना पाए सो यू कैन एक्चुअली टेक द हेल्प फ्रॉम योर पेरेंट्स इन आइडेंटिफाइंग द नेचुरल फाइबर क्लॉथ एंड द सिंथेटिक फाइबर क्लॉथ। फिर उसके बाद देखते हैं हमें क्या करना है। देन व्हाट वी नीड टू डू इज सोक द पीसेज इन डिफरेंट मग्स, दो मग्स ले लीजिए, ठीक है, और जो दो कपड़े आपने लिए हैं उनको पानी के अंदर डाल दीजिए। सपोज ये हमारा नेचुरल फाइबर वाला है और ये हमारा सिंथेटिक फाइबर वाला है, तो हमने एक ऐसे मग में डाल दिया जिसको पानी से हमने भर दिया, ठीक है। जैसे कि अभी कॉटन वाला सपोज आपका इस वाले फ्लास्क में है, ए वाले में, और पॉलिएस्टर वाला जो सिंथेटिक फाइबर है वो आपका बी फ्लास्क में है, ठीक है। देन टेक द पीसेज आउट फ्रॉम द कंटेनर्स, उसके बाद जब वो गीले हो जाएंगे उनको बाहर निकालिए, नेचुरल वाले को भी और सिंथेटिक वाले को भी, उनको स्प्रेड करिए, ठीक है, सन के अंदर कुछ मिनट्स के लिए, एंड यू नो दैट व्हाट यू आर गोइंग टू फोकस। देखिए नेचुरल फाइबर ये हो गया, सिंथेटिक आपका ये हो गया, तो जब आप इनको स्प्रेड करेंगे इन द सन फॉर फ्यू मिनट्स, यू विल सी दैट सिंथेटिक फाइबर ड्राई वेरी क्विकली एज कंपेयर टू दी नेचुरल फाइबर। इसका मतलब वॉटर एब्जॉर्बिंग टेंडेंसी नेचुरल फाइबर की ज्यादा है और सिंथेटिक की कम है, तभी तो जब आप इसको सन के नीचे सुखाते हैं इट रेडली लूजेज वॉटर एंड इट गेट्स ड्राई फास्टर। तो इससे आपको पता लगता है आप ऐसे किसी भी नेचुरल और सिंथेटिक फाइबर्स को कंपेयर कर सकते हैं, इनकी वॉटर एब्जॉर्बिंग जो इनकी टेंडेंसी है वो डिफरेंट होगी। नाउ लेट अस स्टार्ट विद सम क्वेश्चन एंड आंसर्स। So the first question we are going to discuss is difference between thermosetting and thermoplastic. So thermoplastics are the plastics that easily get deformed on heating and can be bent easily, and they are used for making toys, car, grills, etc. Example, we have like polythene and PVC. So polythene and PVC are considered to be thermoplastic. Now let us see what are thermosetting. Thermosetting plastics are those which once molded can't be softened on heating, and they are used for making handles of utensils, floor tiles, etc. Example we have is Bakelite. Second question we are going to discuss is how can you show that thermoplastic is a poor conductor of electricity?
So as we all know that all electric wires are insulated with plastic cover, and you have seen that those plastic cover do not cause any kind of electric shock when you touch it. So this proves that thermoplastic is a poor conductor of electricity. Third question we are going to discuss is right advantages of using plastic containers for storing food. So advantages are they do not react with the food. They are strong and light, easy to handle and use. Why mountaineers use nylon rope for climbing the mountains? आपको पता है जितने भी mountaineers हैं, they actually make use of rope, है ना? इस rope को ही पकड़ पकड़ के वो चढ़ते हैं ऊपर. तो ये rope जो है, वो mostly nylon का बना होता है. तो nylon का rope ही क्यों use होता है? Because nylon is a high strength fiber. वो टूटता नहीं आसानी से. वो इनके weight को bear कर पाता है. क्योंकि जब ये इसको पकड़ के चलेंगे, तो सारा का सारा weight इनका thread पे, ये rope पे रहने वाला है. है ना? तो ये टूटता नहीं है क्योंकि ये हाई स्ट्रेंथ है और माउंटेनियर्स को क्लाइंब करने में ये हेल्प करता है. सो दैट इज द रीजन दैट नायलॉन इज यूज्ड इन मेकिंग द रोप फॉर क्लाइंबिंग द माउंटेन्स. नेक्स्ट क्वेश्चन वी आर गोइंग टू डिस्कस इज राइट प्रॉपर्टीज ऑफ नायलॉन व्हिच मेक इट डिफरेंट फ्रॉम ऑल अदर सिंथेटिक फाइबर्स. इट इज स्ट्रांग, इलास्टिक एंड लाइट, लस्ट्रस एंड ईजी टू वॉश. थैंक यू.